सर्दी जुकाम खांसी से बहुत परेशान होते हैं लोग। और किसी किसी को तो ऐसा होता है कि 1 महीना 2 महीना लग जाता है खांसी, और खांसी बंद ही नहीं होती है। और एलोपैथिक में जो कफ सिरप है वो कफ सिरप बच्चों के लिए बहुत हानि पहुंचाती है, जो केमिकल्स उसमें मिला हुआ होता है। जैसे खांसी हो जाए तो आप तुलसी का रस 2 बूंद, अदरक का रस 2 बूंद शहद के साथ आप चाट देते हैं, तो उससे तो खांसी कफ का समस्या दूर हो जाती है। और सबसे अच्छा है मुलेठी आप बाजार में आपको मिल जाएगा। मुलेठी लीजिए, मुलेठी थोड़ा सा टुकड़ा लीजिए, और काली मिर्च लीजिए, काली मिर्च 3 से 4 दाना काली मिर्च लीजिए, और मिश्री थोड़ा सा लेकर 5-6 दाना मिश्री लेकर उसे चूजिए। धीरे धीरे आराम से सूझे, देखेंगे बहुत जल्द आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। आपकी जो बलगम है, कफ है, वो निकल जाएगा। और जैसे हम भस्त्रिका प्राणायाम करते हैं, लंबा श्वास लेते हैं, छोड़ते हैं, ये भस्त्रिका प्राणायाम। और कपालभाति प्राणायाम करते हैं, ये कपालभाति। और ये अनुलोम विलोम करते हैं। और ये जो प्राणायाम है भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, ये प्राणायाम का असर सीधा हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम पर पड़ता है। और जिसका रेस्पिरेटरी सिस्टम ठीक होता है उसको कफ की समस्या कभी भी नहीं होती है, उसको खांसी की समस्या नहीं होती है। और सबसे अच्छा है जिनको खांसी बहुत बढ़ गई है तो खांसी के लिए सौंठ, पीपल और काली मिर्च। सौंठ, पीपल, काली मिर्च जिसको हम त्रिकुटू बोलते हैं, त्रिकुटा बोलते हैं, वो पतंजलि स्टोर में भी मिल जाता है। वो त्रिकुटा चूर्ण लीजिए 20 ग्राम, और शहद के साथ आप चाट के खाएं, तो निश्चित रूप से आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। और बहुत ज़्यादा खांसी है, बहुत समस्या है, तो 20 ग्राम आप लीजिए त्रिकटु चूर्ण, और सीतोपलादी चूर्ण 20 ग्राम लीजिए। और ज़्यादा खांसी की समस्या है, बहुत समस्या आ गई है, कफ की समस्या, बलगम की समस्या आ गई है, तो स्वसारी एक पाउडर होता है, चूर्ण होता है, वो 5 ग्राम उसमें मिलाइए। और अभ्रक भस्म 5 ग्राम मिलाएं, प्रवाल पिष्टी 5 ग्राम उसमें मिलाएं। और ज़्यादा समस्या, बहुत समस्या बढ़ गई है तो अमृतासत लीजिए 10 ग्राम। और ज़्यादा समस्या होने से बहुत लोग परेशान होते हैं खांसी से, इसलिए स्वर्ण भस्म मालती मिला करके शहद के साथ ले लें। तो कितनी भी पुरानी खांसी हो, कितनी भी खांसी, बलगम की समस्या हो, कफ की समस्या हो, कितनी भी पुरानी हो, पुरानी से पुरानी खांसी का समस्या का समाधान हम खुद कर सकते हैं इसी चूर्ण के व्यवहार से और कुछ प्राणायामों के अभ्यास से। और थोड़ा सा गिलोय बट्टी ले, नहीं तो गिलोय ताजी मिल जाए तो बहुत अच्छा है। इतना सा गिलोय ले, कम से कम 6 इंच लंबा होना चाहिए, 1 उंगली जैसा मोटा होना चाहिए। उसे थोड़ा कूट के पानी में डुबाइए, और रात को डुबा दें। सुबह को खाली पेट उसमें तुलसी का पत्ता, सामा तुलसी का पत्ता कम से कम 7 पत्ता दीजिए, और उससे उबाल कर खाली पेट लीजिए। तो कितनी भी पुरानी खांसी हो, ये चूर्ण लेने से और गिलोय का सेवन करने से निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। और प्राणायामों के अभ्यास से, चिकनाई से आप बचें, घी और तेल कम कर दें। और घरेलू उपचार जैसे कि हम ये सब उपलब्ध नहीं हो पाए, जैसे त्रिकटु चूर्ण खुद भी बना सकते हैं, त्रिकटु, सीतोपलादी, ससरी, ये सब उपलब्ध नहीं हो पाए, तो ये खांसी हो जाए तो आप जो धनिया रहता है, गोटा वाला धनिया रहता है, और वही धनिया को कम से कम 5 दाना लीजिए, 5 दाना धनिया लीजिए। काली मिर्च लीजिए कम से कम 3 से 4 दाना, और मिश्री 5-6 दाना लीजिए। उसको चबा के उसका रस को चूसें, और ऐसे दिन में 5-7 बार चूसें। तो देखेंगे कितनी भी पुरानी खांसी हो, धीरे धीरे 1-2 दिन में आराम से ठीक हो जाएगा। आपकी खांसी की समस्या नहीं रहेगी, आप स्वस्थ रहेंगे, निरोग।